मेरे को साला ये बेवड़ा लग रहा है। मुझसे पास तेरे मैं। भाई क्या हुआ तेरे को? अब बागों में तितलियां भी नजर नहीं आ रही है, वो किस हाल में है कहीं से खबर नहीं आ रही है। ये सीधा बोल, तू पहेली मत बुझा, सीधा बोल। यार बेवफा निकली रानी मेरी। बोला था ना ये सब चक्कर में मत, पर पढ़ाई लिखाई कर भाई, देश को संभाल, आईएएस बन। अबे गुंडे लेके क्या आ रहे हो? किसको तुम धमकी दिखा रहे हो? जानते हो मेरे को मैं कौन हूँ? मेरे को छोड़ दे। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो ना।